क्या आप जानते हैं इंसान के शरीर पर मौजूद बैक्टीरिया की संख्या पृथ्वी पर मौजूद जीवों की संख्या से कई अधिक है। मतलब इंसान के शरीर पर जितना बैक्टीरिया होता है उससे बहुत कम ही जीव जंतु पृथ्वी पर पाए जाते हैं। अब सोचिए कितना अधिक मात्रा में बैक्टीरिया हमारे शरीर पर पाया जाता है। और दुनिया का सबसे बड़ा परिवार भारत में ही रहता है। इस परिवार में एक व्यक्ति की 39 पत्नियां हैं और 94 बच्चे हैं। यह सभी लोग 100 कमरे के 4 मंजिला इमारत में रहते हैं। यह पूरी दुनिया में सबसे बड़ा परिवार है जो हमारे देश में ही रहता है। और 1923 में बना लीका ओ सीरीज़ का कैमरा दुनिया का सबसे महंगा बिकने वाला कैमरा है। यह 2012 में ऑस्ट्रिया में 28 लाख डॉलर में बिका था। इंडियन करेंसी में देखें तो $1 बराबर 70 रुपये होता है। सोच लीजिए ये डॉलर कितना महंगा होगा यह कैमरा। और आधिकारिक तौर पर इतिहास का सबसे लंबा युद्ध नीदरलैंड और सिलेस के द्वीपों के बीच था, जो साल 1951 से लेकर 1986 तक चली थी। यह अभी तक का दुनिया का सबसे बड़ा युद्ध था क्योंकि यह बहुत दिनों तक चलने वाला युद्ध था। इस युद्ध में बहुत ज़्यादा जान माल की क्षति हुई थी। और सबसे ज़्यादा बच्चे पैदा करने वाली महिला का नाम वससीलिएव है, जिसके 69 बच्चे हैं। तक का सबसे बड़ा रिकॉर्ड है क्योंकि सबसे ज़्यादा बच्चे इन्हीं के हैं और इससे ज़्यादा अभी तक नहीं देखा गया है इतने बच्चों वाली माँ को। और क्या आप जानते हैं सबसे ज़्यादा पादने वाला जानवर कौन सा है? तो वह है ऊँट। जी हाँ, जानवरों में सबसे ज़्यादा यही पादता है, मतलब कि गैस छोड़ता है। इसके अलावा और सब जानवर करता है लेकिन इतना भी नहीं। इंसान का तो इसमें कोई गिनती ही नहीं है। कोई इंसान है कुछ तो किसी है कुछ। सबका अपना पेट पेट पर बात है। और जानवरों में सबसे ज़्यादा हाथी को लोगों की अच्छी पहचान होती है। हाथी अपने दोस्त और दुश्मन को कभी नहीं भूलता। हाथी के दांत सोने से भी ज़्यादा कीमती होते हैं, मतलब उसके दांत सोने से भी ज़्यादा महंगा बिकता है। इसलिए तस्करों की खास ज़्यादा ध्यान रहता है उसके दांतों पर। इसलिए हम कह सकते हैं कि हाथी का याददाश्त सबसे ज़्यादा तेज होता है और सब जानवरों के मुकाबले। और आप जितने ठंडे कमरे में सोएंगे उतने ही रात को डरावना सपना आने के चांस बढ़ जाते हैं। मतलब डरावना सपना ठंडे कमरे में सोने के से ही आता है। अगर आपको ठंड ज़्यादा लगती है तो आपको डरावना सपना आएगा ही आएगा। और अगर आप स्मोकिंग करना छोड़ना चाहते हैं तो भाप के कमरे में लगातार 3 दिनों तक जाइए। इससे आपके पसीने के दौरान निकोटीन निकलने से स्मोकिंग छोड़ना आसान हो जाएगा। व्यायाम के दौरान बहे पसीने से भी प्रभाव पड़ता है और आपके लिए स्मोकिंग छोड़ना आसान हो जाता है। अगर कोई चींटी मर जाता है तो उसमें से एक रसायन निकलता है जिसे अन्य चींटियों को उसके मृत होने का पता चल जाता है। मतलब वह समझ आती है कि चींटियाँ मर चुकी है। अगर यह केमिकल किसी जिंदा चींटी पर भी गिर जाए तो अन्य चींटियाँ उसे मृत मान लेती है और उसे भी मरा समझकर वहाँ से उठाकर अपने साथ ले चलती है या उठाकर शायद हटा देती है। और शहद एक ऐसी खाने की चीज़ों में से एक है जो कभी ख़राब नहीं होती। इस बात का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि जब इतिहासकारों ने हज़ारों साल पुराने मिस्र के पिरामिडों से मिला शहद चखा तो वह खाने लायक ही था, मतलब उसमें कोई भी खराबी नहीं आया था। और आपको हवाई जहाज़ पर मिलने वाले खाने का स्वाद अलग लगता होगा क्योंकि हवाई जहाज़ के खाने का स्वाद खराब होने का एक कारण यह भी है कि इसकी ऊंचाई पर आपकी सूंघने और स्वाद की समझ 50% तक कम हो जाती है। ऐसी हवा के दबाव में बदलाव तथा नमी की कमी के कारण होता है। तो वीडियो में कौन सा फैक्ट आपको सबसे ज़्यादा अच्छा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं बहुत जल्द अगले वीडियो में।